तो भाई ये है अपनी 2017 की क्लासिक 350 और वो है अपनी 2024 की बटालियन ब्लैक। आज इन दोनों बाइकों का एग्जॉस्ट साउंड सुनने वाले हैं दोनों। तो भाई सबसे पहले लेते हैं अपनी क्लासिक की साउंड। आ जाओ, इग्निशन करते हैं स्टार्ट। तो भाई अब देखते हैं बटालियन ब्लैक की साउंड। इग्निशन करते स्टार्ट और तो भाई ये थी बटालियन ब्लैक की साउंड और ये थी अपनी क्लासिक 350 की साउंड। तो ये 2017 मॉडल है और ये 2024 मॉडल है। तो आपको कैसी वीडियो लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। सब्सक्राइब कर दो चैनल को और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना और फ्यूचर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू।